अस्सलामुअलैकुम दोस्तों और साथियों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे, एक सब्ज़ी है एग प्लांट उसको अंग्रेज़ी में कहते हैं और उर्दू में उसको आपको पता है कि हम सब लोग जानते हैं कि ये बैंगन बड़ा कॉमन है, हर जगह पे मिल जाता है। तो वो लोग जिनको शुगर है, वो लोग जिनको ख़ास तौर पे टाइप 2 डायबिटीज़ मेलाइटिस की बात कर रहा हूँ, वो लोग जिनको मोटापा है, ओबेसिटी है, और वो लोग जो जिनके अंदर कोलेस्ट्रॉल का की जो टेस्ट करवाए उन्होंने वो ज़्यादा आता है, तो उनके लिए ये जो सब्ज़ी है ये